आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। यहाँ पर हमें दिए गए ऑप्शंस को देखकर बताना है कि इनमें से यॉर्निंग का करेक्ट रीजन किस में दिया हुआ है। तो यॉर्निंग हम कह सकते हैं एक तरीके से एक इनवॉलंटरी एक्शन है या एक रिफ्लेक्स एक्शन है, जो कि कई बार जब हम स्लीपी या ड्राउजी फील कर रहे होते हैं तब इनिशिएट होता है। अब ये तो हम जानते हैं कि हमारी बॉडी में गैशियस एक्सचेंज के लिए स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स हैं, जिन्हें हम रेस्पिरेटरी सिस्टम बोलते हैं कलेक्टिवली। और इनका काम क्या होता है? हमारे बॉडी के सभी सेल्स को, हमारे बॉडी टिश्यूज को लगातार ऑक्सीजन की नीड बनी रहती है। तो गैशियस एक्सचेंज के प्रोसेस में यही होता है कि एटमॉस्फेरिक एयर से जो हमारी बॉडी टिश्यूज को ऑक्सीजन चाहिए वो लाके इन्हें दिया जाए, और हमारे बॉडी टिश्यूज में जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज की वजह से लगातार कार्बन डाइऑक्साइड की एक्यूमुलेशन हो रही है, उस कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से एलिमिनेट किया जाए। तो ये गैशियस एक्सचेंज की प्रोसेस लगातार चलती रहती है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की एक्यूमुलेशन और ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट ये तो कांस्टेंट है। और हमारे रेस्पिरेटरी रिदम को, यानी इस गैशियस एक्सचेंज के या ब्रीदिंग के रेट को कंट्रोल करने वाले या इसकी रेगुलेशन करने वाले भी कई सारे मैकेनिज्म्स हमारी बॉडी के अंदर हैं, जो कि हमारे वेंटिलेशन को, यानी ब्रीदिंग की प्रोसेस को ऑल्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पर यॉर्निंग एक हम कह सकते हैं इसी तरह का मैकेनिज्म है, जब काफी देर तक एक सेडेंटरी पोजिशन में रहते हैं, ड्राउजी फील करते हैं या टायर्ड फील करते हैं, फटीग्ड फील करते हैं, तो उस समय पर हमारे ब्लड में ऑक्सीजन की जो कॉन्सेंट्रेशन है, ऑक्सीजन का प्रेशर डिक्रीज हो जाता है। और इसी डिक्रीज्ड प्रेशर के रिस्पॉन्स में हमारे बॉडी में ये इनिशिएट होता है रिफ्लेक्स एक्शन, जहां पर एक डीप ब्रेथ ली जाती है ताकि लंग्स को हम एयर से भर सकें और ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन उस एयर में से ऑब्टेन कर सकें, और फिर डीप ब्रेथ के बाद इस एयर को फोर्सफुली एक्सेल भी किया जाता है। तो इसी एक्शन को हम यॉर्निंग कहते हैं। और ये रिफ्लेक्स एक्शन, ये इनवॉलंटरी एक्शन कब होता है? जब ब्लड में ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन, ऑक्सीजन का प्रेशर डिक्रीज हो जाता है, तो ताकि हम एक गहरी सांस लेके ज्यादा ऑक्सीजन गैशियस एक्सचेंज की प्रोसेस से ऑब्टेन कर सकें और ये लेवल वापस नॉर्मल पे आ सके, इसी की रेगुलेशन के लिए ये हमारी बॉडी में एक मैकेनिज्म है। तो सही आंसर दिए गए ऑप्शंस में से हम क्या कर देंगे? हमारे ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल कम होने पर हम यॉर्न करते हैं। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।